हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दैट इज़ गेट इट क्लियर। फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता था कि आज जो थी वो 817 की हियरिंग थी। फ्रेंड्स, आज जो है वो आपका 817 का केस लगा था, बट फाइनली उस चीज़ में जो है वो आपका कोई डिसीज़न नहीं निकल के आया है और जो है वो कोर्ट वालों ने नेक्स्ट हियरिंग की डेट दी है और वो जो हियरिंग की डेट है वो है 9 तारीख की। तो फ्रेंड्स, देखते हैं कि अब आपका 9 तारीख को क्या होता है, आपके कोर्ट से क्या फ़ैसला आता है। और फ्रेंड्स, जो आपके नेक्स्ट डेट मिली है वो भी आपको काफ़ी जल्दी मिल गई है। तो ऐसा लग रहा है कि जो भी आउटकम होगी वो आपकी इस केस की जल्दी ही देखने को मिलेगी। होप फॉर द बेस्ट फ्रेंड एंड हैव अ गुड डे।